अस्सलाम वालेकुम वीवर। बलगम वाली खांसी का इलाज। गेहूं एक पाव मिट्टी के बर्तन में जला लें। इसी बर्तन में हल्दी भी ब्राउन कर लें। दोनों को मिलाकर पाउडर बना लें। आधा चम्मच बड़ों के लिए और चौथाई चम्मच बच्चों के लिए। सुबह शाम दूध या शहद के साथ खा लें। खुश्क खांसी का इलाज। रोज़ाना रात को 10 या 11 बादाम ले लें। इनको पोटली में बांधकर गर्म पानी की भाप में 10 मिनट तक पका दें। अच्छी तरह दम हो जाए तो छिलका उतारकर दोबारा गर्म पानी की भाप में लटकाकर गर्म कर लें। फिर गरम गरम बादाम खा लें। 1 हफ्ता खाएं, आराम आ जाएगा।